हम हैदराबाद से आए हुए हैं। यहाँ पर ये पानी जमने की वजह से हम ज़ियारत के लिए जाने बहुत तकलीफ़ हो रही है आने जाने, और ज़ायरीन को ये बहुत गंदी बात है और गंदा पानी लेकर दरबार में जाना पड़ रहा हमको। हाँ, ये यहाँ की MCH का जो काम ठीक से नहीं है, MCH को चाहिए कि सब साफ़ सफाई करें। ठीक है, मेरा नाम शेख सलीम है। हो रही है? हाँ, बहुत परेशानी हो रही है पानी सामने रहने से। स्टेशन दरगाह को जाके आते आते बहुत परेशानी हो रही है। आज जो छठी की रस्म है, उस पर जाने में परेशानी हुई आपको उधर का? नहीं, जाने परेशानी हो रही है, बहुत परेशानी हो रही। किस जगह पानी भरा हुआ है? हाँ, पानी किस जगह भरा हुआ है? स्टेशन के सामने। आप कहाँ से आए हो? हैदराबाद से। आपका नाम बताओ। शेख अकबर। किस मंडल द्वारा क्या कार्यक्रम किया गया? ये हमारे महिला मंडल की तरफ से ये फाग उत्सव का आयोजन रखा गया है। इसमें सारी महिलाएं मिलके फाग उत्सव मना रही हैं, नाच कूद फूल होली सब खेल रहे हैं और इसमें ये सब फूलों की होली और गुलाल से होली खेल रहे हैं और इनमें नाच कूद और भजन हो रहे हैं। सभी महिलाएं ना हाँ, एक जैसी महिलाओं ने पोशाक पहनी है और फाग साड़ियाँ पहनी हैं और भगवान जी को भी फाग साड़ियाँ और ये पोशाक पहनाई है और अब उनका धूमधाम से दून पूजन भी करेंगे उनका और नाश्ता पानी सब रखा गया है। आपका नाम बता दें। आज हमारे यहाँ पुलिस लाइन नयाबाड़ा के शिव मंदिर में फाग उत्सव मनाया जा रहा है और बहुत धूमधाम से खूब भजनों के साथ नृत्य के साथ मनाया जा रहा है। इसमें हम सब महिला का सहयोग है और हर साल मनाते हैं हम इस त्यौहार को। किस तरीके से मनाया जा रहा है? फूलों से होली खेलिए, गुलाल से खेलिए होली और भजन गा रहे हैं, डांस हो रहा है और फिर बाद में नाश्ते का प्रसाद का वितरण का प्रोग्राम है। सुशीला इंदौरा।
नवाज का 808वां उर्स शुरू हुआ। शुरू होने के साथ में आज छठी शरीफ की महफिल हुई। महफिल होने के बाद में हुजूर गरीब नवाज के आस्थान आलिया के अंदर में शिजरा मुबारक पढ़ा गया हुजूर गरीब नवाज का। उसके बाद में रुदात पढ़ी गई जो हुजूर गरीब नवाज के आस्थाने पे जितने भी खुदामीन जामीन हैं, खुदामीन साहिबान हैं, उन्होंने मिलकर हुजूर गरीब नवाज के आस्थाने के अंदर में शिजरा शरीफ पढ़ने के बाद में रुदात पढ़ी और रुदात पढ़ने के बाद में दुआए खैर करी। दुआए खैर करने के बाद में एक दूसरे के दस्तारबंदी करी। दस्तारबंदी करने के बाद में अपने अपने मुरीदों के, अपने अपने चाहने वालों के, अपने अपने मेहमानों के दस्तारबंदी कर कर उन्हें रुखसती देने के लिए तबरुक पेश किया। आपका नाम? पीर सैयद नफीस मियां चिश्ती। किस मामले में बंद था और कैसे डेथ हुई है? ये एनडीपीएस के मामले में बंद था और ये लंबी बीमारी से ग्रसित था। काफ़ी लंबे टाइम से इसका इलाज चल रहा था। जेएलएन में ट्रीटमेंट चल रहा था, हमारे जेल के अस्पताल में इसका ट्रीटमेंट चल रहा था और अभी कल परसों इसको जेएलएन में दिखा करके लेके गए हैं और लंबी बीमारी चलते इसका मतलब इसकी मृत्यु हुई है। कहाँ, जेल के अंदर ही? हाँ, जेल के अंदर लंबे समय से इलाज चल रहा था। क्या नाम है, कहाँ के रहने वाले? ये गुजरात के हैं। इनका नाम है यूनुस खान पुत्र हैदर खान है। और अपने कितने टाइम से बंद है जेल के अंदर? ये कितने साल की सजा हुई थी? मतलब इसकी एनडीपीएस में था। ये 2016 से हैं शायद अपना जेल पे। जी, कब तक सजा थी? और सज़ा होती है 10 साल की इसको। जी जी। तो क्या मेडिकल बोर्ड से पोस्टमार्टम कराया? हाँ, अभी पोस्टमार्टम चल रहा है। मेडिकल टीम आ चुकी है। जेम साहब की उपस्थिति मेडिकल इसका पोस्टमार्टम चल रहा है। आपका नाम पद? मेरा नाम मुकेश भाटी है। मैं सेंट्रल जेल अजमेर में डिप्टी जेलर पद पे कार्यरत हूँ। चाटा मार दिया मेरे मुंह पे। उस्मान अली ने। ये हमारा जमादार है वार्ड 47 का। अच्छा, क्यों क्यों क्या कारण? टेम्पो स्टैंड इसलिए लोहा खान बोपा के पड़े। क्यों मारा, क्या कारण? कारण ये है कि साहब तो 5-10 मिनट लेट हो गई। लेट के चक्कर में उसने तो मैंने बोला भाई क्या हो गया, कभी कभी लेट हो ही जाते की वजह से उसने चापड़ मार दी मेरे को। थाने में मदद करा क्या? थाना में रिपोर्ट कराई। मैं सुबह 6 बजे आई मगर बस पार्षद जी ने मना कर दिया कि भाई यहीं समझौता कर लो क्या आप। तो पार्षद जी के घर गए हम, तो उसने मेरे पाँव वाँव पकड़ लिए कर लिए। तो आज तो फिर मैंने सोचा भाई आज मेरे ऊपर चाचा मारा, कल ने और औरत को याद उठाएगा ये तो। सही बात है। आपका नाम बताओ। जमादार क्या नाम है और क्यों मारा थप्पड़? जमादार का नाम तो उस्मान है, उस्मान है साहब। और सुबह थोड़ा बहुत लेट हो ही जाते हैं तो उसने कहा जा जा चल यहाँ से चल, निकल निकल निकल, ऐसे करके वो और ज़्यादा अनशर्ट बोलने लग गया, भंगीन फंगीन पता नहीं क्या क्या कहने लग गया। तो मैंने कहा भाई बाबूजी मुंडा में से संभाल के बात करो। तो उसने कहा कि तू क्या कर लेगा, जाते तेरा जोड़ लगे, उस कलेक्टर को बोलते किसी को बोलते, मैं तो ऐसे ही बोलूँगा। तो मैंने कहा ऐसे ना बोलने की तमीज़ रखा करो। तो उसने धड़ धोड़े मेरे गाल पे चाटा मार दिया।
कौन सा वार्ड है ये वार्ड 47 है। अच्छा, कौन सी जगह? ये टेम्पो स्टैंड लोहा खान। कितने साल हो गया आपको काम करते? मेरे को तो 30-40 साल हो गए, ज़्यादा ही हो गए मेरे को तो। 700 रुपये मिलते थे मेरे को खिड़की में से, जब से ही कर रही हूँ मैं नगर निगम में काम। 700 रुपये मिलते थे मेरे को। तो आपने कंप्लेन कराई इसको लेकर? अब हो रही है साहब कंप्लेंट STS सिवलेन थाना में। सुनलेन थाना में। आपका नाम बताओ। संध्या। क्या मामला हुआ था और क्या है? रोज़ की तरह से जिससे से कर्मचारी सुबह दैनिक काम के लिए अपने हाजिर आते ही हैं, उस तरह से सभी कर्मचारी हाजिर आते ही हैं। तो उस्मान जमादार है, ये जाति से मुसलमान है और वाल्मीकि समाज से नफरत करता है, उनसे छुआछूत करता है। शुरू से ही ये जब से ये जमादार बना है तब से ये अधिकारियों की चमचागिरी करता है। अधिकारियों के उससे गुडफेथ में आने के बाद इसने दो वार्ड ले रखे हैं और दोनों वार्डों में से सफाई कर्मचारी कम लगा रखे हैं। एक आदमी से 3 आदमी का काम करवाता है। अब जो कोई कर्मचारी अगर उसको बोलता है वैसे काम थोड़ा ज़्यादा है, इसको कम करो, तो उसको गाली गलौज करता है, उससे बदतमीज़ी से बात करता है। इससे पहले भी हम CO मैडम को इसकी शिकायत लिख के दे के आए। इसकी RTI में मैंने जांच भी करवाई। RTI की जांच का जवाब भी मुझे आज तक नहीं मिला। इसकी पहले शिकायत हमने की थी, जिस समय इसने हमारे टेम्पो वालों को उनसे बदतमीजी की थी, उनको कम पैसे दिया तो उनसे गाली गलौज करने लगा, तो उसकी शिकायत हम करके आए थे। उसमें भी इसकी अधिकारी से इतनी अच्छी पेट है कि इसकी उसके बाद भी इसमें कोई कार्रवाई नहीं हुई। उसके बीच में इसने आज एक कर्मचारी से, इससे पहले भी इसने कर्मचारी से और बदतमीजी करी। आज इसकी हिम्मत इतनी बढ़ गई, इसने एक महिला कर्मचारी के साथ अभद्रता करी, उससे गाली गलौज करी, उससे यहाँ तक कि उससे मारपीट कर दी, उसके थप्पड़ मार दिया। और उसके बावजूद उसको ये कह रहा है कि जा तेरे हुआ जा जो कर ले, अगर तेरे को कुछ होता है तो मैं तेरे को काम पर से हटा दूंगा, तेरे को कोई अजमेर में तेरे को दूसरा लगा नहीं सकता। इतनी वो धमकी दे रहा है उस कर्मचारी। वार्ड नंबर 47 लोहा खान और उस्मान जमादार। बिल्कुल सर, इसकी आज तो हम इसमें थाने में रिपोर्ट लिखा रहे हैं। इसके बाद इस रिपोर्ट की कॉपी लेके इसके उच्च अधिकारी को इसकी शिकायत करेंगे, नगर निगम को, स्वास्थ्य विभाग को, स्वास्थ्य मंत्री को और DLP में सब जगह इसकी शिकायत करेंगे उसको। और ये नियम के तहत तो ये जमादार बन ही नहीं सकता। इसको ये तो खाली जमादार अधिकारियों के गुड फेथ की वजह से वो बन गया जमादार। और जमादार बनने के इसके अधिकारी इतनी सरपंच थी कि इसके बाद 2 वार्ड है और दोनों वार्डों में से आदमी कम लगा रखे हैं। कम लगाने की वजह से ये आदमी को इस तरह से करता है। मेरा नाम सूरज सिंह रियाला, जिलाध्यक्ष वाल्मीकि समाज एकीकृत महासभा। बिल्कुल सर, STS मुकदमा दर्ज होगा। ख्वाजा साहब के 808वें उर्स पे दरगाह थाने ने 65 जेब कतरों को आज न्यायालय में पेश किया, जहां पे 45 लोगों को जेसी किया है। आज क्या था? आज चटी थी। आज जो मेन मुख्य चटी है, जो इसका जो पूरा उर्स के मेले की जो इसके लगभग इसके साथ ही उर्स का मेले का समापन लगभग हो ही गया। सब जायरीन वगैरह वापस जाने लग गए। आज जो था वो मेन था। किस तरह की कार्रवाई क्या करते थे ये लोग? बस ये पॉकेट मारी, जेब तराश हैं लोगों के। ये जो औरतें हैं ये कुछ ज्वेलरी तोड़ के या फिर ऐसे पर्स वर्स में से चोरी करते हैं। इसमें महिला भी थी? हाँ, 2 महिला आई।